الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قرآن کریم کی ایک آیت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک حدیث پڑھی گئی ہے. اس آیت میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس مبارک حدیث میں ایمان والوں کے رشتے کو بیان کیا گیا ہے. جو رشتہ ایمان والوں کے درمیان اللہ تبارک و تعالی نے اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوڑا ہے. دنیا بھر کے مسلمان چاہے وہ کسی بھی تہذیب سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی بھی رنگ اور نسل کے ہوں، چاہے کسی بھی ملک کے رہنے والے ہوں، ان تمام کے درمیان رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جوڑا ہے، اس کے پیارے نبی نے جوڑا ہے. وہ رشتہ کس بنیاد پر جوڑا گیا ہے؟ ایک کلمے کی بنیاد پر جوڑا گیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ساری دنیا کے مسلمان چاہے کسی بھی جگہ وہ بستے ہوں، ان کا آپس میں تعلق ہے، رشتہ ہے. وہ رشتہ اس کلمے کی بنیاد پر ہے. چاہے وہ کہیں کا بھی رہنے والا ہو، اس کا تعلق اللہ تبارک و تعالی نے دنیا بھر کے مسلمانوں سے جوڑا ہے اس کلمے کی بنیاد پر. وہ آپس میں بھائی بھائی بن گئے. جس نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اب وہ کوئی بھی زبان بولتا ہو، وہ کسی بھی رنگ اور نسل کا ہو، وہ دنیا کے کسی بھی علاقے میں رہتا ہو، وہ دنیا بھر کے تمام مسلمانوں کا بھائی بن گیا، تمام مسلمانوں سے اس کا رشتہ جڑ گیا. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا انما المؤمنون اخوہ، کہ دنیا بھر کے ایمان والے، اللہ کو ماننے والے سب آپس میں بھائی بھائی ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، اگر ان بھائیوں کے درمیان کبھی کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو آپس میں صلح کرا دیا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرتے رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بہت ساری حدیثوں میں اس رشتے کا ذکر فرمایا. ایک روایت میں فرمایا مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ تو وہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اس کو بے یار و مددگار چھوڑتا ہے. یعنی تکلیف اور پریشانی میں کوئی مسلمان ہوتا ہے تو وہ اس کی مدد کرتا ہے. اسی طرح فرمایا کہ جب بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ اس کی مدد کرتے رہتے ہیں. اور فرمایا کہ جو انسان اپنے بھائی سے کوئی پریشانی دور کر دیتا ہے، اس کی کسی تکلیف کو اس سے ہٹا دیتا ہے، تو اللہ قیامت کے دن جب پریشانی کا عالم ہوگا ہر طرف، تو اللہ اس آدمی کی پریشانیوں کو دور کریں گے. اسی طرح آگے فرمایا اللہ کے نبی نے کہ جو اپنے مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کرتا ہے، اس کا کوئی عیب اسے معلوم ہے یا اسے پتہ چل گیا اس آدمی کے اندر یہ کمی ہے، یہ عیب ہے اس کا، اب اس عیب کو وہ چھپا لیتا ہے، لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتا، فرمایا اللہ تعالیٰ اس آدمی کے عیب پر پردہ ڈالیں گے قیامت کے دن. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان والوں کا رشتہ آپس میں بیان فرمایا کہ وہ سب آپس میں بھائی بھائی ہیں.
इसी तरह एक और रिवायत में फरमाया अल्लाह के नबी ने कि ईमान वालों का हाल आपस में मोहब्बत रखने में, एक दूसरे के साथ नरमी करने में, एक दूसरे के साथ हमदर्दी में ऐसा होता है जिस तरह एक जिस्म होता है, जिस्म के किसी हिस्से को अगर तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म उस तकलीफ को महसूस करता है। ऐसा नहीं है कि मेरे एक हाथ में तकलीफ है तो दूसरा हाथ उस तकलीफ को महसूस नहीं करेगा, या मेरे पैर में तकलीफ है तो हाथों को उस तकलीफ का एहसास नहीं होगा। नबी ने मिसाल देकर के बयान फरमाया कि जिस तरह जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म उस तकलीफ को महसूस करता है। हाथ में तकलीफ है लेकिन आंखों से आंसू बह रहे हैं, हाथ में तकलीफ है लेकिन इंसान दवा खा रहा है जबान के जरिए से, जबान उसको पेट तक पहुंचा रही है, फिर उसके जरिए से उसका जिस्म अच्छा हो जाता है, उसकी तकलीफ दूर हो जाती है। तो जिस तरह जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ हो पूरा हिस्सा उस तकलीफ को महसूस करता है, मुसलमानों का भी हाल यही होना चाहिए कि दुनिया भर में कोई एक मुसलमान भी अगर परेशान है, एक मुसलमान भी अगर तकलीफ में है तो सारी दुनिया के मुसलमानों को उस तकलीफ का एहसास होना चाहिए और सारी दुनिया के मुसलमान उस दुख दर्द को अपने अंदर महसूस करें। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मुसलमान का हाल यह है। एक और रिवायत में फरमाया कि मुसलमान आपस में एक इमारत की तरह है, जिस तरह एक इमारत होती है, एक दीवार होती है, वो आपस में जुड़ करके मजबूत होती है। एक ईंट दूसरे ईंट से मिलती है तो वो दीवार मजबूत बनती है और पूरी इमारत खड़ी हो जाती है। नबी ने फरमाया मुसलमान का भी हाल ऐसा ही है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से जुड़ करके रहता है और जब सारे मुसलमान आपस में जुड़ करके रहते हैं तो एक मजबूत दीवार बन जाते हैं, गैरों को और दुश्मनों को फिर तकलीफ पहुंचाने का, नुकसान पहुंचाने का, हमला करने का मौका नहीं मिलता है। इस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार रिवायतें बयान फरमाई कि मुसलमान का आपस में एक दूसरे मुसलमान से रिश्ता कैसा होना चाहिए। तो अल्लाह भी फरमा रहे हैं कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, अल्लाह के नबी भी फरमा रहे हैं कि मुसलमान मुसलमान के भाई हैं आपस में। तो हमें और आपको भी इस पर अमल करके दिखाना चाहिए कि वाकई जो रिश्ता अल्लाह ने जोड़ा, जो रिश्ता रसूलुल्लाह ने जोड़ा, हम भी उस रिश्ते को जोड़ते हैं। जिस तरह हमें तकलीफ हो इसी तरह सारी दुनिया के मुसलमानों को तकलीफ होनी चाहिए, और सारी दुनिया में कहीं मुसलमान परेशान हो, वो तकलीफ में हो, तो हमें उस तकलीफ का एहसास होना चाहिए। अगर ये एहसास हमारे अंदर नहीं है तो फिर हम मुकम्मल ईमान वाले नहीं हैं, फिर हम मुकम्मल मुसलमान नहीं हैं। अल्लाह के नबी ने तो यही निशानी बयान फरमाई कि सारी दुनिया के मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, एक दूसरे के साथ वो जुड़ करके रहते हैं, एक को तकलीफ होती है सबको तकलीफ होनी चाहिए, सबको उस दर्द का दुख का एहसास होना चाहिए। अगर हमारे अंदर मुसलमानों की तकलीफ को सुन करके देख करके उस तकलीफ का एहसास नहीं होता है तो इसका मतलब यह है कि हमारा ईमान मुकम्मल नहीं है, हम पक्के मुसलमान नहीं है, हम वो मुसलमान नहीं है जो अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया और जो अल्लाह ने बयान फरमाया। तो हमारा और आपका और सारी दुनिया के मुसलमानों का रिश्ता अल्लाह ने जोड़ा, अल्लाह के नबी ने जोड़ा, और वो रिश्ता कलमे की बुनियाद पर जोड़ा गया, ईमान की बुनियाद पर जोड़ा गया कि सारी दुनिया में कहीं भी मुसलमान हो, ईमान वाला हो, वो हमारा भाई है, उसका दुख हमारा दुख है, उसकी तकलीफ हमारी तकलीफ है, और उस पर होने वाला जुल्म व सितम हमारे ऊपर होने वाला जुल्म व सितम है, इसका एहसास हमें और आपको करना चाहिए। इस वक्त सारी दुनिया देख रही है, हम भी देख रहे हैं, फलस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, उनके घरों को उजाड़ा जा रहा है, पूरी बस्ती खंडरात के अंदर तब्दील कर दी गई, अस्पतालों पर हमला हो रहा है, छोटे छोटे मासूम बच्चे मर रहे हैं, औरतें मर रही हैं, बेकसूर लोग, निहत्ते लोग जिनका कोई कसूर नहीं, जिनसे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं,
उनकी मौत हो रही है, यहाँ तक कि लाशें बिखरी पड़ी है, लोग जिस्म के टुकड़े गिन रहे हैं कि इस लाश के कितने टुकड़े हुए, पूरा जिस्म किसी का सही सलामत मिल नहीं रहा है, इस तरह का जुल्म हो रहा है। और सारी दुनिया के मुसलमान जिस तरह का रिएक्शन होना चाहिए था मुस्लिम हुक्मरानों की तरफ से, मुस्लिम ममालिक की तरफ से, दुनिया भर के मुसलमानों की तरफ से जैसा रिएक्शन होना चाहिए था, जो रद्द अमल सामने आना चाहिए था, वो नजर नहीं आ रहा है। अल्लाह के नबी तो फरमा रहे सारे मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, एक भाई को तकलीफ हो तो सबको उसका एहसास होना चाहिए। फलस्तीनियों पर जुल्म हो रहा है और रोजाना लाशें गिर रही हैं, एक एक घर से पांच पांच जनाजे एक साथ उठ रहे हैं, एक एक घर से छह छह जनाजे एक साथ उठ रहे हैं, किसी का बाप जा रहा है, किसी की माँ जा रही है, रोजाना आए दिन जनाजे उठ रहे हैं, और दुनिया भर के मुसलमान आराम से सोए हुए हैं, वो अपनी जिंदगी में मस्त हैं। जैसी तकलीफ का एहसास होना चाहिए था वो नजर नहीं आ रहा है। तो अल्लाह के नबी ने तो हमें भाई भाई फरमाया, कुरान तो हमें कहता है कि मुसलमान भाई भाई हैं, एक भाई की तकलीफ का एहसास सारे भाइयों को होना चाहिए, लेकिन हमारे अंदर उस तकलीफ का एहसास अगर नहीं है तो हम सच्चे पक्के मुसलमान नहीं है। तो उनकी तकलीफों का एहसास हमारे अंदर होना चाहिए, इसी तरह हम उनके लिए जो कर सकते हैं वो करें। एहतजाज, पुरअमन एहतजाज, कानून के दायरे में रहते हुए हम इस जुल्म के खिलाफ एहतजाज कर सकते हैं, बोल सकते हैं जुल्म के खिलाफ, लिख सकते हैं जुल्म के खिलाफ। दुनिया का कोई कानून इससे नहीं रोकता। अगर कहीं पर जुल्म हो रहा है, चाहे वो मुसलमान ना भी हो, गैर मुस्लिम ही हो, लेकिन हम इंसानियत के नाते उन पर होने वाले जुल्म के खिलाफ बोलें, तो वो तो इंसान भी है और दूसरे हमारे मुसलमान भाई भी हैं। तो हमें और आपको उस जुल्म के खिलाफ जरूर बोलना चाहिए, उनके साथ हमदर्दी का और यकजहती का इजहार करना चाहिए। तो कुछ लोग यहाँ हमारे मुल्क में, इंडिया में बैठ करके कहते हैं कि फलस्तीन में हो रहा है, यहाँ के मुसलमानों को क्या तकलीफ है, यहाँ के मुसलमानों को क्या दर्द हो रहा है। तो उन लोगों को बताना पड़ेगा हमें और आपको कि ठीक है, वो हमारे मुल्क के रहने वाले नहीं है, लेकिन अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने हमारा उनसे रिश्ता जोड़ा है, वो ईमान का रिश्ता है, वो हमारे ईमानी और दीनी भाई हैं, इसलिए हम उनके साथ इस तकलीफ में शरीक हैं, उनके साथ खड़े हैं, हम उनका सपोर्ट कर रहे हैं, उनके साथ हमदर्दी का और यकजहती का इजहार कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि मुसलमान और गैर मुस्लिम होना ये अलग मामला है, वो इंसान है। सबसे पहले तो इंसानियत के नाते भी हमें उनका सपोर्ट करना है, और फिर उसके बाद दूसरा ये कि वो हमारे मुसलमान भाई है, ईमानी भाई है, इस माना कर भी हम उनका सपोर्ट करते हैं, उनके साथ हमदर्दी का इजहार करते हैं। और तीसरी वजह जो हम उनके साथ हमदर्दी का इजहार करेंगे और उनका सपोर्ट करते हैं, वो ये कि वहाँ हमारी मस्जिद अक्सा है। मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए बहुत मुकद्दस जगह है। कुरान करीम में अल्लाह ने उस मस्जिद का तज़किरा फरमाया, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु वस्समीउल बसीर। अल्लाह तबारक व तआला ने जब नबी अलैहिस्सलाम को मेराज पर बुलाया और सातों आसमानों का सफर करते हुए आपने जन्नत और जहन्नम का नजारा देखा, अल्लाह से आपकी मुलाकात हुई, तो उस सफर का आगाज अल्लाह ने मस्जिद हराम से फरमाया। मस्जिद हराम से आपको मस्जिद अक्सा ले जाया गया, जो इस वक्त फलस्तीन के अंदर मौजूद है, इसराइल का उस पर कब्जा है, उस मस्जिद तक आपको ले जाया गया। वहां अल्लाह ने तमाम नबियों को जमा फरमाया, आप अलैहिस्सलाम ने तमाम नबियों की इमामत फरमाई, इसीलिए आपको इमामुल अंबिया कहा जाता है, तमाम नबियों के इमाम। अल्लाह ने वहां तमाम नबियों को जमा किया, आपने इमामत फरमाई, और वहां से फिर आगे सातों आसमानों का सफर हुआ। तो मुसलमानों का एक रिश्ता है उस सरजमीन से, उस मस्जिद से। वो लोग उस मस्जिद की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, उस मस्जिद की, उस सरजमीन की हिफाजत के लिए वो लोग लड़ रहे हैं, जो उनके पास हथियार मौजूद है और जो भी साधु सामान है उससे वो लड़ रहे हैं।
याद रखना चाहिए, मुसलमान कभी हथियार के ताकत के बलबूते पर नहीं लड़ता है, मुसलमान हमेशा जज्बे ईमानी के बलबूते पर लड़ता है। मुसलमानों की हिस्ट्री है, इस्लाम की तारीख है कि हमेशा मुसलमानों की तादाद कम रही है, लेकिन अल्लाह ने ईमान की बुनियाद पर, उनके जज्बे की बुनियाद पर उनको फतह नसीब फरमाई है। तो हम इस वजह से भी उनको सपोर्ट करते हैं कि वो मस्जिद अक्सा की हिफाजत कर रहे हैं, और मस्जिद अक्सा से हमारा ताल्लुक है। हमारे नबी को उस जगह से सफर मेराज कराया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस तरफ रुक करके 16-17 महीने नमाज पढ़ी है। काबा से पहले मस्जिद अक्सा ही क़िबला था। आज सारी दुनिया के मुसलमान जिस तरह काबा की तरफ रुक करके नमाज पढ़ते हैं, इसी तरह पहले मस्जिद अक्सा जो फलस्तीन में मौजूद है और जिस पर इसराइल का कब्जा है, उस तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे। अल्लाह के नबी ने भी 16-17 महीने उसी की तरफ रुक करके नमाज पढ़ी है। फिर उसके बाद जब अल्लाह का हुक्म आया तो फिर काबा की तरफ रुक करके नमाज पढ़ने लगे। तो वो मुसलमानों का पहला क़िबला भी रहा है और वो नबियों की सरजमीन रही है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस मस्जिद की तामीर करवाई, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम वहां रहे, इसी तरह हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम और हजरत लूत ने हिजरत उस जगह की है। तो वो नबियों की सरजमीन रही है, बहुत सारे अंबिया उस जगह पर आए, बहुत सारे उलमा सुलहा अल्लाह वालों की वो सरजमीन रही है। तो इस वजह से मुसलमानों का उससे ताल्लुक है और हमेशा से वो सरजमीन मुसलमानों की ही रही है, हमेशा से मुसलमानों की रही है, मुसलमानों ने ही उसको आबाद किया है। उस मस्जिद को भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर की है और हमेशा से वो मस्जिद मुसलमानों के पास रही, वो इलाका वो सरजमीन मुसलमानों के पास रहा है। फिर उसके बाद साजिशों के तहत इसराइल को, यहूदियों को दुनिया भर से ला करके वहां बसाया गया और आज वो उन्हीं की जमीन में रह करके, उन्हीं की जमीन में बस करके उन्हीं लोगों को वहां से भगा रहे हैं, उन्हीं लोगों को वहां से बेदखल किया जा रहा है। तो वो लोग अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, अपनी जमीन की हिफाजत के लिए लड़ रहे हैं। तो सारी दुनिया का कुफ्र और सारी दुनिया के वो लोग जो दुनिया में अमन शांति नहीं चाहते, जो दुनिया में दहशतगर्दी फैलाना चाहते हैं, जो दुनिया में फसाद बर्पा करना चाहते हैं, वो सब इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। एक तरफ तो इंसानियत का दम भरते हैं कि हम इंसानियत के आलम बरदार हैं, और अगर कोई जानवर भी मर जाता है तो हमें तकलीफ होती है, जानवर के मरने पर उनके आंसू निकल जाते हैं, और वहां मासूम बच्चे मारे जा रहे हैं, औरतें मारी जा रही हैं, अस्पताल पर हमला किया जा रहा है और वहां कोई अमन चैन से नहीं है। तो जो ऐसा कर रहा है उसका सपोर्ट कर रहे हैं। एक तरफ इंसानियत का दम भरते हैं, हम इंसानियत को सपोर्ट करते हैं और दुनिया भर में कोई जानवर भी मर जाता है तो हमें उससे तकलीफ होती है, दूसरी तरफ जिसने लाशें बिछा दी है, अस्पताल तक को महफूज नहीं रखा, उनका सपोर्ट करते हैं। तो ये दोगला चेहरा है यूरोपियन का, और ये उन लोगों का जो अपने आप को इंसानियत का आलमबरदार कहते हैं, ये उनकी दोगली पॉलिसी है। तो एक तरफ तो इंसानियत की बात करते हैं और दूसरी तरफ जो इंसानियत के खिलाफ काम कर रहा है इसराइल, जो असल दहशतगर्द है, असल टेररिस्ट है, उसका सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो हम सबको उन लोगों का जो वहां मजलूम है, जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, हम उनका सपोर्ट करते हैं। इंसानियत के नाते भी हम उनका सपोर्ट करते हैं, मुसलमान होने के नाते भी हम उनका सपोर्ट करते हैं। वो लोग मस्जिद अक्सा की हिफाजत कर रहे हैं, जो नबियों की सरजमीन है, हमारा भी पहला क़िबला रहा है। तो इन तमाम वजूहात की बुनियाद पर हम उनका सपोर्ट करते हैं। हमारा और उनसे रिश्ता ईमान वाला रिश्ता है, अल्लाह ने उस रिश्ते को जोड़ा, अल्लाह के नबी ने उस रिश्ते को जोड़ा, और जो रिश्ता अल्लाह जोड़ते हैं, अल्लाह के नबी जोड़ते हैं, वो रिश्ता हमारे खूनी रिश्तों से बढ़ करके होता है। तो दुनिया भर के मुसलमानों को चाहिए कि वो फलस्तीन के साथ हमदर्दी यकजहती का इजहार करें, दुनिया भर के मुस्लिम ममालिक मुस्लिम हुक्मरान को जैसा रिएक्शन देना चाहिए था, जो रद्द अमल करना चाहिए था वो नजर नहीं आता। तो हम सब क्या कर सकते हैं, हमारे पास ताकत नहीं, हमारे पास तो फौज नहीं, जिनके पास है वो नहीं कर रहे, हमारे पास है नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं, हम उन लोगों के लिए दुआ कर सकते हैं। दुआ ये मोमिन का बहुत बड़ा हथियार है।
तो हम सब कुछ नहीं कर सकते, तो कम से कम उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह उनकी मदद फरमा, उनके बाजुओं को मजबूत फरमा, और जो जालिम है, जो उस खित्ते में दहशतगर्दी फैला रहे हैं, फसाद फैला रहे हैं, अल्लाह उनको नेस्त नाबूद फरमा, तो हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं। और जो कुछ हम उनकी मदद में कर सकते हैं, हर आदमी के पास सोशल मीडिया की ताकत मौजूद है, वो सोशल मीडिया के जरिए इसराइल जो जुल्म कर रहा है दुनिया के सामने, उसको बयान करे, उसको लिखे, और जो उस खित्ते के अंदर अमन अमान को ख़त्म कर रहे हैं, तो हम उस जुल्म के खिलाफ कुछ कर नहीं सकते, तो बोल तो सकते हैं, लिख तो सकते हैं, ये काम करें, और बाकी अल्लाह से दुआ करें। दुआ के अंदर बड़ी ताकत होती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, के दुआ मोमिन का हथियार है। तो हम सब जो बेबस हैं, कमज़ोर हैं, नहीं कर सकते, तो दुआ करें, अल्लाह उनकी मदद फरमाए, और मस्जिद अक्सा की अल्लाह हिफाजत फरमाए, उस खित्ते में अल्लाह अमन व अमान कायम फरमाए। जंग किसी मसले का हल नहीं है, जंग करने से किसी का फायदा आज तक नहीं हुआ है। जंग में दोनों तरफ के लोग मारे जा रहे हैं, इसराइल के भी लोग मारे जा रहे हैं, फिलिस्तीन के भी लोग मारे जा रहे हैं, तो जंग से किसी मसले का हल नहीं निकल सकता है। इसलिए हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह इस जंग को ख़त्म फरमाए, अमन व अमान उस खत्ते में कायम फरमाए। जो लोग जालिम हैं, अल्लाह उनके मंसूबों को नेस्तनाबूद करे, मजलूमों की अल्लाह मदद फरमाए। तो हम सब उनके लिए दुआ कर सकते हैं, उनके लिए हम लोग रोज़ा रख करके अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, ये भी एक अमल है। हम रोज़ा रखें और रोज़े की हालत में उन लोगों के लिए दुआ करें, अल्लाह ज़रूर दुआएँ सुनने वाला है। तो ये सब काम हम उनके साथ कर सकते हैं। तो हमें और आपको हमेशा जालिम के खिलाफ खड़े होना है और मजलूम के साथ खड़े होना, ये इस्लाम की तालीम है। इस्लाम अमन पसंद मजहब है। इस्लाम नहीं चाहता दुनिया के अंदर फसाद बरपा हो, इस्लाम नहीं चाहता नाजायज किसी का खून बहे, लेकिन उसका ये मतलब भी नहीं कि अगर जुल्म हो रहा हो तो इस्लाम कहता है कि जुल्म को सहते रहो और चुपचाप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहो, ये भी इस्लाम की तालीम नहीं है। अमन पसंद होने का मतलब यह है कि इस्लाम ये कहता है कि मुसलमान किसी पर जुल्म ना करे, लेकिन अगर कोई जुल्म करता है तो इस्लाम फिर उस जुल्म का दिफा करने की भी इजाजत देता है, उस जुल्म के खिलाफ खड़े होने और उस जुल्म का मुकाबला करने का भी हुक्म देता है। तो अमन पसंद होने का यह मतलब नहीं है कि जुल्म को सहते रहो, अमन पसंद होने का मतलब यह है कि हम अपनी तरफ से जुल्म नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई जुल्म करता है तो हम उस जुल्म को सहेंगे भी नहीं, उस जुल्म का हम मुकाबला करेंगे जहां तक हमारी ताकत होगी, जहां तक हमारी कुव्वत होगी, जबान के जरिए, कलम के जरिए, हथियार के जरिए, जहां तक हमसे हो सकता है हम उस जुल्म का मुकाबला करेंगे। तो आज दुनिया में लोगों को ये लड्डू खिलाया जाता है कि इस्लाम अमन पसंद मजहब है, यानी जो फलस्तीनी कार्रवाई कर रहे हैं ये इस्लाम के खिलाफ कर रहे हैं। इस्लाम ये कहता है कि जुल्म मत करो, लेकिन कोई अगर जुल्म करता है तो उस जुल्म का मुकाबला करो, ये है अमन पसंद होने का मतलब। तो आज जो फलस्तीनी हमला कर रहे हैं या इसराइल हमला कर रहा है, तो उसके पीछे रीजन क्या है, कहां से इसकी शुरुआत हुई है, उस चीज को देखना चाहिए। दुनिया भर के लोग उसके साथ नहीं है, बहुत सारे यहूदी भी इसराइल के खिलाफ है, जो इंसानियत को जानते हैं, पहचानते हैं, वो यहूदी भी इसराइल के खिलाफ है, और बहुत सारे दुनिया भर के गैर मुस्लिम इस जुल्म के खिलाफ है। तो ऐसा कहना कि सारे गैर मुस्लिम इसराइल के साथ हैं और सब इसराइल को सपोर्ट करते हैं, ये गलत बात है। जिनके अंदर इंसानियत है, जो हकीकत को जानते हैं, समझते हैं, वो जालिम का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वो मजलूमों के साथ खड़े हैं। लेकिन जो लोग अंधभक्त हैं और जिनको कुछ अता पता नहीं है हकीकत क्या है, हिस्ट्री क्या है, जो नहीं जानते, वही थाली बजा रहे हैं और ढोल बजा रहे हैं और इसराइल का झंडा लेकर के दिखा रहे हैं कि हम इसराइल के साथ हैं, उनको हिस्ट्री की एक भी चीज मालूम नहीं, कोई तारीख वो जानते नहीं है, बस अंधभक्ति में खड़े हुए। तो हम सबको मजलूमों के साथ खड़ा होना है, जिस तरह भी हम उनकी मदद कर सकते हैं उस तरह हम उनके मदद करें, इंसानियत के नाते, ईमान होने के नाते, और मस्जिद अक्सा की हिफाजत के नाते हम सब उनके साथ हैं और हमारी दुआएं उनके साथ हैं। अल्लाह ताला जालिमों को नेस्त नाबूद फरमाए, मजलूमों की अल्लाह हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला दुनिया भर के मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद इत्तेफाक कायम फरमाए। जो हमारे मुस्लिम हुक्मरान सोए हुए हैं, जो अभी तक नींद से नहीं जागे, अल्लाह ताला उनको नींद से
जागने की तौफीक बख्शे। वाकिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।